Good morning class, welcome to the psychology classroom. I hope you all are fine and everybody is fine at home also. Students, as you are a board student, so I always start my video with some motivation to you all and with some suggestion. If you follow it, it will definitely give you some benefits. Children, work very hard. Don't waste a single moment of time. The time is very precious. Each and every minutes count. And the most importantly, solve more and more sample papers and do more and more revision. Jitni baar aap ek hi topic ko baar baar padhenge, utna hi aapka concept strong hoga. So please keep these things in your mind. Keep my guidance in your mind. And with this, I am going to start my topic of today. The topic which I am going to teach you. So the topic which we are going to discuss today is about stress and health. How the stress is related to the health and how the health is related to the stress. Means, what is the relationship between these two things? What is the relationship between stress and health and how the health is related to the stress? The meaning is how the stress affects your health. वो कैसे आपके health को affect कर रहा है? ये हम लोग पढ़ेंगे. ठीक है? Obviously, children, when you stress is very much closely related to your health. Yes, when you take an extreme stress, it obviously affect your health. It obviously affect not only your physical health but also your mental health. Physical health पे भी stress का बहुत effect पड़ता है. The more you take the stress, the more you become susceptible to many kind of disease and the बहुत सारे problems भी आने लगते हैं उनके साथ साथ. Mental health पे भी effect पड़ता है, like concentration low होने लगता है, memory loss होने लगती है. तो ये सारी चीजें होने लगती हैं जब आप stress लेते हो. So obviously stress is not good for health. Stress is known to be a silent killer also. स्ट्रेस को हम साइलेंट किलर भी कहते हैं. तो स्ट्रेस ऑब्वियसली अच्छा नहीं है. यू मस्ट हैव ऑफन ऑब्जर्व दैट मेनी ऑफ योर फ्रेंड्स फॉल सिक ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन टाइम. आपने बहुत से लोगों को देखा होगा या जिसे एग्जामिनेशन टाइम में बच्चे बीमार हो जाते हैं. ठीक है? ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो उस समय बहुत स्ट्रेस ले लेते हैं उसका, इसीलिए वो उसी टाइम बीमार होते हैं. ओके? बिकॉज ऑफ द एक्सेसिव स्ट्रेस दे आर ससेप्टेबल टू द डिजीज. दे सफर फ्रॉम स्टमक अपसेट, बॉडी एक. स्टमक अपसेट यानी दे रिपोर्ट द प्रॉब्लम ऑफ दैट पेन इन द स्टमक एंड लूज मोशन एंड मेनी थिंग्स विच आर रिलेटेड टू द स्टमक. देन नौशिया की फीलिंग भी वो रिपोर्ट करते हैं, बॉडी एक रिपोर्ट करते हैं, डायरिया and fever etc. Children, you may have also noticed that people who are unhappy in their personal life they will sick more often than those who are happy and enjoy their life. Okay, so happiness is very important. Jo happy hote hain wo kam bimar padte hain and jo happiness jinke life mein nahi hoti hai wo zyada bimar padte hain. Chronic daily stress can divert an individual attention from caring for herself or himself. Chronic daily stress. कुछ stress daily होते हैं, like रोजमर्रा के जो stress होते हैं छोटे मोटे, जिनको हमको लगता है बहुत छोटी चीज है, but वही छोटी चीज बड़ी हो जाती है. And what happened? It led you to not care for yourself. आप अपनी care खुद नहीं करते हो, खुद की केयर नहीं करते हो, सेल्फ केयर नहीं करते हैं. यू स्टार्ट इग्नोरिंग योर सेल्फ. व्हेन स्ट्रेस इज प्रोलॉन्ग इट अफेक्ट फिजिकल हेल्थ एंड इम्पेयर साइकोलॉजिकल फंक्शनिंग.
Peer experience exhaustion and attitudinal problem when the stress due to demand from the environment and constraint are too high and little support is available from family and friends. See children, support play a very important role. ठीक है, आप स्ट्रेस में हो या आपकी लाइफ अनहैप्पी है, अगर कोई भी प्रॉब्लम आपके लाइफ में आया, इफ देयर इज नो सपोर्ट, मींस कोई स्टैंड पर्सन नहीं है कि आपके पीछे कोई खड़ा है, ओके, तो इट विल ऑब्वियसली अफेक्ट यू. ये आपको अफेक्ट करता है. द फिजिकल एग्जॉशन इज सीन इन द साइन ऑफ क्रॉनिक फटीग, वीकनेस एंड लो एनर्जी. द मेंटल एग्जॉशन अपीयर इन द फॉर्म ऑफ, आपने देखा फिजिकल एग्जॉशन कहाँ दिखता है, जैसे आपको कमजोरी होगी, एनर्जी में लो होगा, देन उसके बाद आपको क्रॉनिक फटीग होगा, बहुत ज्यादा थकान हो जाएगी. तो ये स्ट्रेस की वजह से होता है, ये स्ट्रेस का फिजियोलॉजिकल इफेक्ट है. साइकोलॉजिकल साइन क्या होगा, इरिटेबिलिटी होगी, अच्छा नहीं लगेगा, एंजाइटी लगेगी, हर समय अनइजीनेस और फीलिंग ऑफ वरीनेस और इरिटेबिलिटी, हर चीज में इरिटेशन होगी, फ्रस्ट्रेशन होती है, फीलिंग ऑफ हेल्पलेसनेस एंड होपलेसनेस, ये फीलिंग आती है, हम कुछ नहीं कर पा रहे, होपलेस, होपलेस हो जाते हो, आप छोड़ देते हो, उम्मीद छोड़ देते हो, अब तो कुछ भी नहीं हो सकता. ठीक है, सो द स्टेट ऑफ फिजिकल, इमोशनल एंड साइकोलॉजिकल एग्जॉशन इज नोन एज बर्न आउट. एक टर्म है बर्न आउट, इट इज आस्क्ड इन योर पेपर, सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. वॉट इज बर्न आउट? द फिजिकल, साइकोलॉजिकल एंड इमोशनल एग्जॉशन इज नोन एज बर्न आउट. जब आप फिजिकली, इमोशनली और साइकोलॉजिकली एग्जॉस्ट हो जाते हो तो हम उसे कहते हैं बर्न आउट. ओके, सो चिल्ड्रन, आपने समझा स्ट्रेस कैसे अफेक्ट कर रहा है हेल्थ को? इट इज अफेक्टिंग द हेल्थ इन मेनी वे, फिजियोलॉजिकल ऑल्सो एज वेल एज साइकोलॉजिकल ऑल्सो. चिल्ड्रन, यू हैव सीन दैट अ पर्सन हु आर हैविंग अ स्ट्रेस, अ हाई लेवल ऑफ स्ट्रेस, अ क्रॉनिक स्ट्रेस और एक्सेसिव स्ट्रेस, वट एवर यू कैन से, दे आर सब्सेप्टेबल टू सो मेनी काइंड ऑफ डिजीजेज लाइक कार्डियोवास्कुलर डिसऑर्डर, हाई ब्लड प्रेशर और साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर. हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो सकती है उनको, देन कार्डियोवास्कुलर डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, या फिर कोई साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं लाइक अल्सर, अस्थमा, एलर्जीज एंड हेडेक. ठीक है, ये सारी चीजें जो है वो पर्सन को स्ट्रेस की वजह से हो रही हैं. सो अंडरस्टूड द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस वन, हाउ इम्पोर्टेंस इज हेल्थ एंड व्हाट इज द रोल ऑफ स्ट्रेस इन द हेल्थ. When you studied about this concept, the relationship between the stress and health, you also have to study about a model which is given by the Hansali. The model name is GAD. The full form of GAD is General Adaptation Syndrome. General Adaptation Syndrome. This is a model. General Adaptation सिंड्रोम. ठीक है, ये जो मॉडल है इट इज गिवन बाय द हैंसली. हैंसली इज नोन टू बी द फादर ऑफ मॉडर्न स्ट्रेस. मॉडर्न स्ट्रेस के फादर उन्हें कहा जाता है. बेसिकली स्ट्रेस में जितने भी वर्क हुए हैं और वॉट एवर द रिसर्च वॉज टेकिंग प्लेस, वॉट एवर द स्टडीज वर देयर, इट वॉज डन बाय द सैली. What happened to the body when stress is prolonged? इस पे स्टडी उन्होंने की. उन्होंने कहा कि अगर बॉडी को क्या होता है अगर स्ट्रेस बहुत लंबे समय तक रहता है. What happened if the stress is prolonged? So Sally studied this issue by subjecting animals to a variety of stressors such as high temperature, X-rays and exposed to different kind of ingestion. सेली ने, ऑब्वियसली आपको मालूम है बच्चों कि साइकोलॉजिस्ट यूज टू डू एन एक्सपेरिमेंट ऑन एनिमल्स. सो चिल्ड्रन, एज यू ऑल नो दैट अर्लियर द साइकोलॉजिस्ट जनरली यूज टू कंडक्ट एन एक्सपेरिमेंट ऑन एनिमल्स.
They usually conducted the experiment on animal. Similarly, Hans Ahle also conducted his experiment on animal. So he has taken the rats. उन्होंने rats पे experiment किया और उनको उन्होंने variety of stressor दिए. Stressor आप सभी को मालूम है बच्चों. Stressor का मतलब होता है the stimulus that cause the stress. Stressor हम उसे कहते हैं a stimulus that cause the stress. तो stressor क्या है? जिनकी वजह से stress हो रहा है. Means जो भी event है, जो भी person है, अगर उनके वजह से अगर किसी person को stress हो रहा है, तो that is known as stressor. So what happened now? Hans Ahle has exposed to number of stressor to an animal. कौन कौन से स्ट्रेसर लाइक हाई टेम्परेचर में रखा उनको, एक्सरेज किए उनके, एक्सपोज टू वैरायटी ऑफ इंजेक्शन, ठीक है. और इस तरीके से उन्होंने ये देखा कि व्हाट इज द सिम्टम्स विच दे आर शोइंग. सो ऑन दैट बेसिस द हंस आले हैड डन हिज स्टडीज. ही ऑब्जर्व्ड patient with various injuries and illnesses in hospitals. Means he in spite of doing an experiment on the animal, he also observed some of the patients in the hospitals. He also surveyed in different kind of hospitals and see that how the patient with the illness and injuries are responding. ओके, उन्होंने उनको भी ऑब्जर्व किया, मीन्स एनिमल्स पे भी स्टडी किया. मीन्स बेसिकली उनका उनकी स्टडी ये थी, ये देखना कि स्ट्रेस का क्या इफेक्ट पड़ता है हेल्थ पे. व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ क्रॉनिक स्ट्रेस, या फिर स्ट्रेस अगर बहुत लंबे समय तक किसी पर्सन के साथ रहता है तो उसका क्या इफेक्ट पड़ता है हेल्थ पे. इसकी स्टडी के लिए उन्होंने कुछ एनिमल्स पे भी स्टडी किया, एज वेल एज उन्होंने कुछ पेशेंट्स को भी हॉस्पिटल्स में ऑब्जर्व किया. आफ्टर दैट तो सैली ने एक नोटिस किया अ सिमिलर पैटर्न ऑफ बॉडीली रिस्पॉन्स इन ऑल ऑफ देम. उन्होंने एक बहुत ही सिमिलर पैटर्न, यानी उन्होंने देखा कि जो बॉडीली रिस्पॉन्स होता है वो ऑलमोस्ट सभी में सिमिलर पैटर्न में होता है. सिमिलर पैटर्न में होता है मतलब एक एज जैसा पैटर्न में होता है, ठीक है. तो उसी पे उन्होंने एक मॉडल दिया जनरल अडेप्टेशन सिंड्रोम. उन्होंने कहा हर कोई एक जनरल अडेप्टेशन करता है. अकॉर्डिंग टू हिम द जीएस इन्वॉल्व द थ्री स्टेजेस. उनके अनुसार जीएस में थ्री स्टेजेस होते हैं. व्हाट आर द थ्री स्टेजेस? द फर्स्ट वन इज अलार्म. द सेकेंड वन इज रेजिस्टेंस. And the third one is exhaustion. ये थ्री स्टेजेस थे, अलार्म, रेजिस्टेंस एंड एग्जॉशन. यू कैन सी दिस वन, अलार्म, रेजिस्टेंस, एग्जॉशन. तो ये थ्री स्टेजेस किसने दिए? जीएस मॉडल में था, हंस आले ने दिए. हम लोग ये तीनों स्टेजेस को वन बाय वन पढ़ेंगे बच्चों, जिसमें कि सबसे पहले है अलार्म. अलार्म का मीन्स बेसिकली फंक्शन क्या होता है? जो अलार्म होता है वो क्या करता है? इट मेक्स यू अवेयर. आप सोए रहते हो, आप अलार्म लगाते हो कि आई हैव टू वेक अप एट दिस टाइम. सो अलार्म मेक यू अराइज, अवेक, अवेयर, उठ जाओ, टाइम हो गया. तो उसी तरह हमारी बॉडी भी एक अलार्म देती है कि अब बहुत हो गया, अब इससे ज्यादा नहीं हो सकता, तो बी रेडी. ओके, डोंट टेक लॉट ऑफ स्ट्रेस. ओके, अब इससे ज्यादा आप नहीं कर सकते. अलार्म रिएक्शन स्ट्रेस स्टेज में क्या होता है? द प्रेजेंस ऑफ ए नॉशियस स्टिमुलस या स्ट्रेसर लीड टू द एक्टिवेशन ऑफ द एड्रिनल पिट्यूटरी कॉर्टेक्स सिस्टम. ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड है और एड्रिनल ग्लैंड है, दोनों को मिला के कॉर्टेक्स सिस्टम बनता है.
उसको ये एक्टिवेट कर देता है. दैट दिस ट्रिगर द रिलीज ऑफ द हॉर्मोन प्रोड्यूसिंग द स्ट्रेस रिस्पॉन्स. नाउ द इंडिविजुअल इज रेडी टू फाइट और फ्लाइट. सो बेसिकली जो अलार्म स्टेज होता है ये फाइट और फ्लाइट का सिचुएशन होता है. इट इज अ सिचुएशन ऑफ फाइट और फ्लाइट. इस समय क्या होता है कि एड्रेनल पिट्यूटरी कॉर्टेक्स सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है और वो सिस्टम एक स्ट्रेस हार्मोन को रिलीज करता है. अब आपको स्ट्रेस होता है, यू आर एक्सपोज टू स्ट्रेस. ठीक है, स्ट्रेसर आता है, कोई नेगेटिव इवेंट आता है और वो उसकी वजह से नेगेटिव इवेंट की वजह से आपको स्ट्रेस होता है क्योंकि पिट्यूटरी कॉर्टेक्स सिस्टम एक्टिवेट होने की वजह से वो स्ट्रेस हार्मोन रिलीज करता है और यू फील स्ट्रेस. सो नाउ यू हैव टू कोप अप विद द स्ट्रेस. अलार्म में अब आपको फाइट और फ्लाइट की सिचुएशन हो जाती है. सेकेंड होता है रेजिस्टेंस. सेकेंड वन इज रेजिस्टेंस. नाउ व्हाट इज हैपनिंग इन द रेजिस्टेंस. द वर्ड इज रिटन हियर रेजिस्ट. आप बचने की कोशिश करते हो, रेजिस्टेंस स्टेज में रहते हो, मीन स्ट्रेस बना रहता है और आप पूरी तरह से उसको फाइट करते रहते हो या चाहे फ्लाइट करते हो. फाइट और फ्लाइट की सिचुएशन तो अलार्म में है, चाहे आप उससे, अब आपके सामने जो स्ट्रेस आया अब आप उससे फाइट करो, लड़ो या फिर आप उससे भागो, ये टोटली आपके ऊपर होता है. इट टोटली डिपेंड ऑन पर्सन टू पर्सन. इट टोटली द इंडिविजुअल्स परसेप्शन. ये पर्सन का खुद का परसेप्शन है कि अब वो उस प्रॉब्लम से लड़े या उस प्रॉब्लम से भागे. रेजिस्टेंस में हम पूरी तरह से रेजिस्ट करते हैं, जो स्ट्रेस होता है वो बना रहता है और उसे कोप अप करने की कोशिश करते हैं. इफ द स्ट्रेस इज प्रोलॉन्ग, स्ट्रेस अगर बहुत लंबे समय तक बना रहा, द रेजिस्टेंस स्टेज में गए. ठीक है, रेजिस्टेंस स्टेज में आप आ जाते हो. ये तब आते हो जब स्ट्रेस बहुत लंबे टाइम के लिए बना रहता है, तो आप रेजिस्टेंस स्टेज में आ जाते हो. ये हंस सैली ने कहा. The parasympathetic nervous system calls for more cautious use of the body's resources. The organism makes effort to cope with the threat as through confrontation. So I already said that इसमें stress बना रहता है, लंबे समय तक अगर stress बना हुआ है तो इस stage में आप stress से cope up करने की कोशिश करते हो. हमारा nervous system जो है वो two parts में divided है, central nervous system and peripheral nervous system. And our peripheral nervous system is again divided into two parts, somatic nervous system and autonomic. Autonomic nervous system is again divided into two parts, sympathetic and parasympathetic. ठीक है, तो बात करते हैं sympathetic की. Sympathetic and parasympathetic. So sympathetic nervous system वो nervous system होता है जो कि fight or flight का situation होता है, जो कि alarm stage में होता है. Parasympathetic अब जो भी bodily एनर्जी जा चुकी है, लॉस हो चुकी है, वो उसको रिस्टोर करता है, उसको कंजर्व करता है. इट इज अ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. ठीक है, व्हाट इज देयर इन रेजिस्टेंस. रेजिस्टेंस में ऐसा होता है, अंडरस्टैंड, कंजर्वेशन ऑफ द एनर्जी, रेजिस्टेंस. तो ये दोनों काम होते हैं. स्ट्रेस अगर लंबे समय तक बना रहता है तो हम स्ट्रेस से कोप अप करने की कोशिश करते हैं, तो दैट कम अंडर द स्टेज ऑफ रेजिस्टेंस. अगेन आई एम रिपीटिंग चिल्ड्रेन, दिस इज अ मॉडल ऑफ हंस एली. हंस एली ने कहा, हंस एली ने स्टडी किया था एनिमल्स पे भी, पेशेंट्स को भी ऑब्जर्व किया था. उन्होंने देखा कि हर कोई एक जनरल अडेप्टेशन करता है. सबसे पहले अलार्म रिएक्शन में रहता है, फिर रेजिस्टेंस करता है, नाउ एग्जॉशन स्टेट. उन्होंने ये फाइंड आउट किया कि कंटिन्यूड एक्सपोजर टू द सेम स्ट्रेसर और एडिशनल स्ट्रेसर drain the body of its resources and leads to the third stage of exhaustion. अब क्या हो रहा है, अभी भी स्ट्रेस खत्म नहीं हो रहा है, स्ट्रेस अभी भी बना हुआ है. इट इज वेरी प्रोलॉन्ग, इट इज स्टिल देयर. सो द पर्सन मूव इन टू द एग्जॉशन स्टेज. कहाँ चला जाता है पर्सन, एग्जॉशन स्टेज में चला जाता है. ठीक है, the physiological system involved in alarm reaction and resistance become ineffective and susceptible to stress related diseases
such as high blood pressure are become more likely. So children, are you understanding the role of the general adaptation syndrome and the role of the how stress is related to your health? If any stressor came, your adrenal pituitary cortex system activate and it release the hormone stress, and due to that you will do fight or flight. That is an alarm reaction. And if now the stress is prolonged, you will have to resist with the stress, and so you will start finding out the coping strategies in order to overcome with the stress. Then again, after coping with the stress also, the stress is not going, the stressors are still there, and it is again continue in your life, so you will get exhausted. You will be susceptible to many stress related diseases, such as the most common is the high blood pressure. High blood pressure is mainly due to high level of stress. Okay, so I hope this topic is clear to you, that how, what is the relationship of stress with the health. Now moving to the next one, I also have to discuss with you what is the relationship of stress with the immune system. Immune system se kya, kyunki immune system is also a part of the health. To isko bhi hume padhna bahut hi important hai, how the stress is related to the immune system. इम्यून सिस्टम आप सभी को मालूम होगा बेटा कि इम्यून सिस्टम हमें बहुत सारे वायरसेस और डिजीजेस से बचाता है. इट सेव अस फ्रॉम सो मेनी डिजीजेस, सो मेनी वायरसेस. सो ऑब्वियसली द स्टडी ऑफ दिस वन इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. ओके, द रिलेशनशिप ऑफ स्ट्रेस विद द इम्यून सिस्टम. Stress and immune system, they are very much closely related. Immune system agar weak hota hai, the person is susceptible to the stress. Person ko stress hota hai, okay, excessive stress hota hai. क्योंकि इम्यून सिस्टम हमारे बॉडी को वायरसेस से बचाता है, और हम जब स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेते हैं तो हमारा इम्यून सिस्टम वीक होने लगता है, और फिर जब वो वीक होने लगता है तो सारे वायरसेस, एवरी वायरसेस और इन्फेक्शंस हमें कैच करने लगते हैं. इम्यून सिस्टम का बहुत रिलेशन है स्ट्रेस से. स्ट्रेस कैन कॉज इलनेस by impairing the working of the immune system. I already told, ये immune system के work को impaired कर देता है. The immune system guard the body against the attacker both from within and outside. ये जितने भी attackers होते हैं, viruses होते हैं, infections होते हैं, उनसे हमें ये बचाता है. आपने सुना भी होगा बहुत से लोग immune system को strong करने के लिए, there are so many home remedials also to strong their immune system. Psychoneuroimmunology, एक ये field है, बहुत ही नाम इसका famous है. इस again can be asked in your 1 marks question. Psychoneuroimmunology, psychoneuroimmunology, ठीक है. It is a field which focuses on the link between mind, brain and immune system. ये तीनों की study करता है, mind की भी, brain की भी और immune system की. Mind एक psychological aspect है, brain एक biological aspect है, और दोनों को combinedly study करके immune system से कैसे related है, ये वो field study करता है. जो इस फील्ड में वर्क करते हैं उनको साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजिस्ट कहते हैं. इट इज अ वेरी इमर्जिंग फील्ड एंड इट इज अ वेरी गुड फील्ड ऑल्सो. इट हैज अ वास्ट स्कोप.
इट स्टडी द इफेक्ट ऑफ स्ट्रेस ऑन द इम्यून सिस्टम. ठीक है, स्ट्रेस का क्या इफेक्ट पड़ रहा है इम्यून सिस्टम पे, ये स्टडी करता है. तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जानना बहुत जरूरी है हमारे लिए कि स्ट्रेस हमारे इम्यून सिस्टम को कैसे अफेक्ट करता है. तो हम लोग सबसे पहले ये जानेंगे कि इम्यून सिस्टम वर्क कैसे करता है, हाउ द इम्यून सिस्टम वर्क. ठीक है, ये क्वेश्चन है. तो इसमें क्या होता है कि वाइट ब्लड सेल होता है इम्यून सिस्टम में, जो कि जिसका काम होता है कि जो भी फॉरेन इन्वेडर्स यानी वायरसेस जो भी हैं उनको आइडेंटिफाई करना और उनको डिस्ट्रॉय करना. ये वाइट ब्लड सेल्स को हम लोग ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं. ये वाइट ब्लड सेल्स इम्यून सिस्टम में प्रेजेंट होते हैं और ये उन फॉरेन बॉडीज को आइडेंटिफाई करते हैं और फिर डिस्ट्रॉय भी करते हैं. ठीक है, जैसे कि इन वायरसेस को एंटीजेंस कहा जाता है. एंटीजेंस को आइडेंटिफाई करना और उन्हें डिस्ट्रॉय करना, ये किसका काम होता है, इम्यून सिस्टम का. ओके, अंडरस्टैंड. इट ऑल्सो लीड टू द प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज. एंटीबॉडीज भी बनाता है, मीन्स एंटीजेंस को डिस्ट्रॉय करता है और एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करता है. इम्यून सिस्टम का ये दो इम्पॉर्टेंट वर्क है, एंटीजेंस जो है उनको डिस्ट्रॉय करना और एंटीबॉडीज यानी आपके लिए प्रोटेक्शन कह सकते हैं उसको डेवलप करना. एंटीजेंस को डिस्ट्रॉय करना और आपके लिए जो एंटीबॉडीज हैं उनको प्रोड्यूस करना, दोनों काम ये इम्यून सिस्टम करता है. और कौन एंटीजेंस को डिस्ट्रॉय करता है, वो होता है वाइट ब्लड सेल, ल्यूकोसाइट. ठीक है, आगे बढ़े. देयर आर सेवरल काइंड ऑफ वाइट ब्लड सेल और ल्यूकोसाइट विद इन द इम्यून सिस्टम. बहुत तरीके के वाइट ब्लड सेल होते हैं हमारे इम्यून सिस्टम में. ठीक है, कौन कौन से वाइट ब्लड सेल्स होते हैं, जस्ट लाइक द टी सेल होते हैं, बी सेल होते हैं, नेचुरल किलर सेल होते हैं. ठीक है चिल्ड्रन, तो इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे. टी सेल का काम होता है ये इन्वेडर्स को डिस्ट्रॉय करता है और इंक्रीज करता है इम्यूनोलॉजिकल एक्टिविटी को. टी सेल डिस्ट्रॉय इन्वेडर एंड टी हेल्पर सेल इंक्रीज इम्यूनोलॉजिकल एक्टिविटी. इट इज दीज टी हेल्पर सेल दैट आर अटैक बाय द ह्यूमन इम्यूनोडिफिशियंसी वायरस विच इज नोन एज HIV and the virus causing the AIDS acquired immunodeficiency syndrome. T cell भी एक तरीके का white blood cell होता है. White blood मैंने अभी आपको पढ़ाया कि immune system जो है आपका ये उसमें एक white blood cell होता है यानी leukocyte होता है जो कि foreign invader यानी antigens को identify करता है और destroy करता है और antibodies produce करता है. बहुत तरीके के ल्यूकोसाइट हो सकते हैं, जैसे टी सेल, बी सेल, नेचुरल किलर सेल. जो टी सेल होता है वो उसी का काम यही होता है फॉरेन इन्वेडर्स को डिस्ट्रॉय करना और जितनी भी इम्यूनोलॉजिकल एक्टिविटी है, इम्यूनोलॉजिकल एक्टिविटी उनको इंक्रीज करना. ये टी सेल ही है जो कि अगर दैट आर अटैक बाय द HIV HIV इन्हीं को ही अटैक करता है इन टी सेल्स को और इनकी लाइक वीकेंड होने की वजह से, कमजोर होने की वजह से एड्स की प्रॉब्लम होती है. लाइक द पर्सन इज ससेप्टेबल टू एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम. बी सेल जो होते हैं ये एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं. ठीक है, एंटीबॉडीज, एंटीबॉडीज यानी जो प्रोटेक्शन है आपके लिए, आपकी बॉडी का प्रोटेक्शन करता है ये वायरसेस से. तो ये प्रोड्यूस करने का काम बी सेल का होता है. तो बी सेल इज ऑल्सो हैव अ वेरी ग्रेट रोल, टी सेल इज ऑल्सो हैव अ वेरी ग्रेट रोल. और नेचुरल किलर सेल जो होते हैं दे आर इन्वॉल्व इन द फाइट अगेंस्ट बोथ वायरसेस एंड ट्यूमर. नेचुरल किलर सेल दोनों ही वायरसेस और ट्यूमर्स को अफेक्ट करते हैं. तो हमने जाना ये सारे सेल बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, टी सेल, बी सेल और नेचुरल किलर सेल. ठीक है, NK, टी सेल, बी सेल एंड नेचुरल किलर सेल, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं. सो आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग द टॉपिक वेरी प्रॉपरली.
So this is the working of the immune system. In this way the immune system work. Immune system ye kuch cells hote hain like T cells, B cells, natural killer cells, white blood cell. ये सारे सेल्स का मेनली फंक्शन यही होता है कि एंटीजेंस को आइडेंटिफाई करना और उसे डिस्ट्रॉय करना और एंटीबॉडीज की प्रोडक्शन करना, आपके इम्यूनोलॉजिकल एक्टिविटी को इंक्रीज करना. और ये कहीं से भी अगर वीक होते हैं तो वी आर ससेप्टेबल टू द डिजीज. और स्ट्रेस जो होता है, एक्सेसिव स्ट्रेस अफेक्ट ऑन दिस सेल. एक्सेसिव स्ट्रेस जो होते हैं ये इन्हीं सेल्स को अफेक्ट करता है. स्ट्रेस कैन अफेक्ट नेचुरल किलर सेल साइटोसिसिटी विच इज ऑफ मेजर इम्पोर्टेंस इन द डिफेंस अगेंस्ट वेरियस इन्फेक्शंस एंड कैंसर. रिड्यूस लेवल ऑफ नेचुरल किलर सेल हैव बीन फाउंड इन पीपल हु आर हाईली स्ट्रेस्ड, इंक्लूडिंग स्टूडेंट फेसिंग इम्पोर्टेंट एग्जामिनेशन और दोज हु आर सीवियरली डिप्रेस्ड. So children, I hope you all are understanding how the stress and immune system are related to each other. Thank you so much for observing this one.